हेलो दोस्तों, ये जो है ये देखो वाटर पंप इंजन है। हम इसे आम भाषा में वाटर पंप इंजन बोलते हैं और इसके द्वारा हम खेतों में सिंचाई करते हैं। देखो ये जो है जिस गांव के या शहर के पास गंगा का इलाका होता है, खादर जैसा इलाका होता है, हम वहाँ इससे आसानी से सिंचाई कर सकते हैं। ये कम से कम देखो, आप देख रही होगा, आपको इसका रिजल्ट दिख रहा होगा कि ये पानी कितना दे रहा है। बहुत अच्छा। ये किर्लोस्कर कंपनी का है। और ये देखो, ये कम मूंजी का मतलब धान का खेत है और इसमें इसके द्वारा पानी चलाया जा रहा है। और ये बहुत ही अच्छा कंपनी का इंजन है।